देखो विल डिस्कस फर्स्ट हार्ट साउंड S1 के बारे में बात करेंगे, S2 के बारे में बात करेंगे, जिसमें बेसिक्स में सारी चीज़ें देखनी है, क्लिनिकल कोरिलेट में ये सब, एंड जेनेसिस में। सो बेसिकली जेनेसिस का कॉन्सेप्ट ये होता है कि सिंपली जब भी आपकी इट इज़ लाइक साउंड S1, ठीक है। S1 जो होती है कब आती है, साउंड S1 तब आती है, यहाँ पे आ जाओ, जब भी आपकी जो वाल्व होती हैं, यानी कि जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है, जिसमें मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वाल्व दोनों की दोनों जब क्लोज होंगी तब क्या होगा, उसकी वजह से आपका साउंड आएगी, दैट इज S1। सो बेसिकली जो S1 होती है एक्चुअली वो क्लोजर, सिर्फ क्लोजर की वजह से नहीं आती। जो S1 साउंड आती है वो एक्चुअली ट्रांसफर ऑफ वाइब्रेशन की वजह से आती है। तो बेसिकली होता क्या है, लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ मिट्रल वॉल। तो मिट्रल वॉल में क्या होता है आपका, सो दिस इज लाइक अ मिट्रल वॉल। मिट्रल वॉल में क्या है, नीचे की तरफ यहाँ पे कॉर्डी टेंडिनी एंड पेपिलरी मसल्स लगी हुई दोनों तरफ से, और जब भी आपका नीचे से ब्लड फ्लो जाता है, सो बेसिकली जब आपका बाहर की तरफ खुलेगी, जब वॉल खुलने के बाद जब वो क्लोज होगी तो आवाज़ आएगी, दैट इज S1। सो जब तेरी वॉल्व क्लोज होती है, इसमें जब तेरी वॉल्व क्लोज होती है, ऐसे क्लोज करेगी जब वॉल्व, तो टॉट होंगी मसल्स, यानी कि जो पेपिलरी मसल्स है, कॉर्डी टेंडिनी, दे विल टॉट। जब ये टॉट होंगी, बिकॉज ऑफ द इलास्टिसिटी द होल स्ट्रक्चर वाइब्रेट लाइक दिस, बिकॉज ऑफ इलास्टिसिटी द होल स्ट्रक्चर वाइब्रेट लाइक दिस, एंड दैट्स वाई द वाइब्रेशंस आर ट्रांसफर्ड टू द ventricles, left and right ventricles, and that's and along the chest cavity, and total wall leaflet जो होते हैं, जो टॉट वॉल लीफलेट है उसकी वजह से होगा, ब्लड कॉलम इन द डिजेशन कार्डियक चैम्बर, मेजर आर्टरीज एंड कार्डियक चैम्बर वॉल, इन सब में क्या होगा, वाइब्रेशंस आपकी ट्रांसफर होंगी। इन्हीं वाइब्रेशन को हम एक्चुअली कहते हैं दैट इज S1 साउंड, ठीक है। S1 साउंड के दो कंपोनेंट होते हैं, एक मिट्रल कंपोनेंट होता है, एक ट्राइकस्पिड कंपोनेंट होता है। तो दिस इज द मिट्रल कंपोनेंट एंड दिस इज द ट्राइकस्पिड। सबसे पहले M1 कंपोनेंट आता है, फिर T1 आता है। रीजन क्या होता है M1 पहले क्यों आता है, M1 पहले इसलिए आता है क्योंकि इनिशियली क्या होता है, देयर इज अ हाई प्रेशर सिस्टम, लेफ्ट वेंट्रिकल इज अ हाई प्रेशर सिस्टम, उसकी वजह से M1 विल बी हर्ड फर्स्ट। तो ये एज कम्पेयर टू राइट साइड ज़्यादा वो होता है, उसकी वजह से होता है। दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखना है इसमें, S1 और S2 के बीच का डिफरेंस यहीं पे हम बता दें थोड़ा सा। जो S1 साउंड होती है, ड्यूरेशन और पिच की बात करें तो इसकी जो ड्यूरेशन होती है वो ज़्यादा होती है, और इसकी जो पिच होती है वो लो पिच साउंड होती है। तो लॉन्ग ड्यूरेशन, लो पिच एंड लो फ्रीक्वेंसी की साउंड होती है S1। एंड S2 साउंड जो होती है, इट इज़ लाइक फीमेल्स वॉइस। तो इसमें आ जाएगा तेरा इट हैज़ अ लेसर ड्यूरेशन एंड इट हैज़ अ हाई फ्रीक्वेंसी एंड हाई पिच। तो अगर हम S1 की बात करें, इट इज़ लाइक कि जैसे एक मेल प्रपोज कर रहा है फीमेल को, विल यू मैरी मी, सो इट इज़ लाइक अ लॉन्ग ड्यूरेशन की होगी, लो पिच होगी, लेकिन फीमेल तुरंत कहेगी यस यस ऐसे करके बोलेगी, दैट इज़ हाई फ्रीक्वेंसी हाई पिच साउंड है, दैट इज़ S2 साउंड, ओके। सो दिस इज़ हाउ S1 एंड S2 साउंड इज दिस। देखो तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के स्टार्टिंग में जो होता है S1 और होता है, एट द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल और जस्ट बिफोर द वेंट्रिकुलर डायस्टोल यू विल गेट द साउंड दैट इज कॉल्ड S2, ओके। अच्छा, एक यू शुड नोट द डिफरेंस बिटवीन क्लिक्स एंड स्नैप्स। क्लिक्स और स्नैप्स में क्या डिफरेंस होता है, तो जो क्लिक्स होती हैं ओपनिंग ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व की वजह से, दैट शुड नॉट प्रोड्यूस एनी साउंड। नॉर्मली एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व या कोई भी वॉल्व नॉर्मली ओपनिंग के टाइम में साउंड प्रोड्यूस नहीं करती है, बट अगर वो साउंड प्रोड्यूस करती है और वो एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व है तो उसको क्लिक बोलते हैं। सेम वही चीज़ अगर जो आपकी साउंड ड्यूरिंग ओपनिंग आ रही है किसमें से, मिट्रल या ट्राइकस्पिड वॉल्व में से, देन इट इज़ कॉल्ड एज स्नैप। तो क्लिक और स्नैप में डिफरेंस होता है बहुत माइन्यूट सा, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। फीचर्स ऑफ S1 में ड्यूरेशन एंड पिच का आपको फ़र्क पता होना चाहिए। व्हाट इज पिच, इट डिपेंड्स ऑन द फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन, लो पिच और हाई पिच वाला, ये मतलब इन दोनों में डिफरेंस होता है। अच्छा, जो मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं, दे आर लार्जर, दैट इज लो फ्रीक्वेंसी साउंड। एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व्स होते हैं, दे आर स्मॉलर एंड दे हैव अ हाई फ्रीक्वेंसी साउंड। तो ये लेस इलास्टिक स्ट्रक्चर होता है, लेट वाइब्रेशन है इसमें, लॉन्ग ड्यूरेशन का होता है। ये मोर इलास्टिक होता है, मोर वाइब्रेशन और शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है। अच्छा, ये हमने इसमें बता दिया कि जेनेसिस कैसे होता है, व्हाट आर द फीचर ऑफ S1। उसके बाद हम बताएंगे ऑस्कल्टेशन ऑफ S1। ऑस्कल्टेशन ऑफ S1 क्या होता है, सिंपली देखो, दिस इज द एरिया दैट इज फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में M1 दैट इज एपेक्स एरिया होता है। एपेक्स एरिया में हम एक्चुअली जो मिट्रल साउंड है उसे सुनते हैं, और जो ट्राइकस्पिड एरिया होता है वो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होता है। लोअर लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर भी हम इसको बोलते हैं, यहीं पे आपको सुनाई देती है, दैट इज T1 कंपोनेंट ऑफ द S1 साउंड, ओके। तो दो कंपोनेंट होते हैं M1 एंड T1। M1 बैटर यहाँ पे सुनाई देता है, T1 बैटर यहाँ पे सुनाई देता है। यहीं पे मैं बताना चाह रहा हूँ, जो M1 कंपोनेंट है, जो M1 कंपोनेंट होता है साउंड का, क्योंकि ये लाउडर होता है, ये लाउडर कंपोनेंट होता है, इसलिए ये T1 वाले एरिया में भी सुनाई देगा, ठीक है। यानी कि T1 में M1 एंड T1 दोनों कंपोनेंट सुनाई देंगे S2 के, बट एट एरिया M1 T1 कंपोनेंट यहाँ पे नहीं सुनाई देगा, यहाँ पे सिर्फ M1 सुनाई देगा, और यो T1 कंपोनेंट यहाँ पे नहीं, क्योंकि T1 जो होती है एज़ कम्पेयर टू M1 वो सॉफ्ट साउंड होती है, लाउड नहीं होती, इसलिए वो सिर्फ T1 वाले एरिया में ही सुनाई देगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देन
ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट थिंग दैट आई वांट टू टेल यू इज़ अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ इंस्पिरेशन। ड्यूरिंग इंस्पिरेशन क्या होता है, देखो ये M1 है T1 दोनों मिला के S1 बना रहे हैं। इंस्पिरेशन के टाइम पे क्या होगा, आपका वीनस रिटर्न जो है राइट वेंट्रिकल में बढ़ जाएगा। जब राइट वेंट्रिकल में वीनस रिटर्न बढ़ेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, जब राइट वेंट्रिकल में वीनस रिटर्न होगा तो उसकी वजह से ब्लड ज़्यादा आएगा किसमें, राइट वेंट्रिकल में इंस्पिरेशन के टाइम में। बिकॉज ऑफ द नेगेटिव प्रेशर इन थोरेसिक कैविटी ब्लड ज़्यादा है। जब ज़्यादा ब्लड आएगा तो वेंट्रिकल जो होता है ज़्यादा लंबे समय तक पुश करेगा ब्लड को वाया कौन सी वॉल्व, वाया द ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। तो जो T1 कॉम्पोनेंट है वो डिले हो जाएगा, है ना। T1 इज हर्ड स्लाइटली लेटर, इसका मतलब S1 स्प्लिट हो जाएगा। तो S1 स्प्लिट में क्या होगा, T1 थोड़ा इधर हो जाएगा जस्ट बिकॉज कि यहाँ पे इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है स्प्लिट जो है वो देखने को मिलेगा, S1 स्प्लिट। ओके, और दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि अच्छा ये स्प्लिट के बाद जो साउंड होती है वो कहाँ पे सुनाई देगी। इसमें सिंपल सी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि T1 जो साउंड होती है वो सिर्फ ट्राइकस्पिड एरिया में सुनाई देती है। दैट्स वाई जो T1 साउंड है वो सिर्फ ट्राइकस्पिड एरिया में सुनाई दे रही है। तो नॉर्मली अगर वो ट्राइकस्पिड एरिया में सुनाई दे रही है तो नॉर्मली होगी, लेकिन ट्राइकस्पिड के साथ साथ अगर T1 साउंड मिट्रल एरिया में भी सुनाई दे रही है, इसका मतलब वो जो है एबनॉर्मल साउंड है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसकी रोक लेंगे। उसके बाद द नेक्स्ट थिंग इज़ अबाउट द इंटेंसिटी ऑफ S1। इंटेंसिटी ऑफ S1 मतलब क्या होता है, ऑब्वियस सी चीज़ है, M1 T1 से ज़्यादा लाउडर होता है। ये हमने पहले बता दिया है कि M1 T1 से लाउडर क्यों होता है। और दूसरी चीज़ है S1 इज़ मोर देन S2, S1 इज़ मोर लाउडर देन S2। ये चीज़ भी हम पहले बता चुके हैं, ठीक है। मिट्रल एरिया ट्राइकस्पिड एरिया पे भी जो होता है वो S1 जो होता है दैट इज़ मोर देन S2, S1 इज़ मोर लाउडर। नॉर्मली क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट इसमें दिखा रखा है कि जितना ज़्यादा ब्लड होगा उतने जो वाल्व्स होते हैं वो ब्लड जब होगा तो वो पास होंगे। जब पास होंगे तो वो बहुत स्लोली मतलब क्या करेंगे, लगेंगे, तो सॉफ्ट साउंड आएगी। लेकिन जब ब्लड वेंट्रिकल्स में कम होगा तो जो वॉल्स होंगे वो फार अवे होंगे। जब ये फार अवे होंगे तो बहुत दूर से आएंगे और एक स्ट्रॉन्ग वॉइस आपको सुनाई देगी, यानी कि लाउडर S1 आपको सुनाई देगा। तो ये डिपेंड करता है कि जो वॉल्व आपके हैं, लीफलेट्स हैं, वो पास में है कि दूर में। अगर पास है तो सॉफ्ट आएगा, दूर है तो पास और दूर कैसे होता है, बस ये चीज़ हमें जाननी है इसमें। दूसरी चीज़ जो एट्रोवेंट्रिकुलर जो प्रेशर डिफरेंस है, ये भी इसको डिटरमाइन करता है कि कितने प्रेशर पे, अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर से वेंट्रिकल्स क्लोज कर रहा है वाल्व्स को, फॉर एग्जांपल एट्रियल, बिकॉज ऑफ द मिट्रल स्टेनोसिस, जो एट्रिया उसका प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, दैट्स वाई because of this high pressure ventricle has to push more to close the valves। जब ventricle को बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा to close the valve, क्योंकि ऑलरेडी हाई प्रेशर है। तो जितने फोर्स से वो लगाएगा उतनी ही इंटेंसिटी साउंड आएगी, उतनी लाउड साउंड आएगी। ये जो चीज़ इसमें होती है, ठीक है। लाउडनेस जो होती है इस पर डिपेंड करती है। तो अच्छा, इसमें एग्जांपल दे रखे हैं कॉजेज ऑफ लाउड एंड सॉफ्ट है। लाउड इसमें पोजीशन ऑफ लीफलेट अगर वाइड ओपन है तो ऑब्वियस सी चीज़ है। अच्छा, शॉर्ट PR इंटरवल की स्टोरी है इसमें, WP में LGL सिंड्रोम। इनमें क्या होता है, PR इंटरवल शॉर्ट हो जाता है। देखो PR इंटरवल का मेनली काम क्या होता है, जो AV नोड होती है उसका मेनली फंक्शन क्या होता है, दिस इज द AV नोड। तो AV नोड का मेन फंक्शन क्या होता है, वो डिले करती है, ठीक है। वो क्या करती है, डिले करती है जो करंट यहाँ से यहाँ की तरफ जा रहा है। बट अगर यहाँ पे आपका कोई भी एबनॉर्मल पाथवे बन गया, फॉर एग्जांपल ये वाला पाथवे बन गया या ये वाला बंडल ऑफ केंट बन गया, फिर LGL और WPW सिंड्रोम, तो आपका जो है PR इंटरवल क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। PR इंटरवल एक्चुअली शॉर्ट हो जाता है। तो PR इंटरवल में होता क्या है, जब PR इंटरवल शॉर्ट होगा तो जो वेंट्रिकुलर फीलिंग होती है वो कम होगी। बिकॉज जब PR इंटरवल शॉर्ट होगा उसकी वजह से क्या होगा, जब आपका एट्रियल सिस्टोल हो रहा होगा, एट्रियल सिस्टोल एट द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल हो रहा होगा। वेंट्रिकुलर डायस्टोल के एंड स्टेज में एट्रियल सिस्टोल होता है, जो बचा हुआ 30% ब्लड है वो यहाँ पे आ जाता है इसमें। तो जब ये एट्रियल सिस्टोल होगा तो ये ब्लड यहाँ पे आएगा। उसी मोमेंट पे जब ये हो रहा होगा, PR इंटरवल शॉर्ट होने की वजह से वेंट्रिकल भी क्या हो जाएगा, स्टिमुलेट हो जाएगा। जब वेंट्रिकल स्टिमुलेट होंगे तो वेंट्रिकल उसी टाइम पे क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। जब वेंट्रिकल उस मोमेंट पे कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, यानी कि अभी वेंट्रिकल फीलिंग भी नहीं हुई, कंप्लीट फीलिंग भी नहीं हुई, उसी टाइम पे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर गए, उसकी वजह से जो वाल्व्स हैं वो अभी दूर थे, क्योंकि फीलिंग पूरी नहीं होती, दूर थे, तो वो बहुत तेजी से आके लगेंगे। उसकी वजह से क्या होगी, लाउड साउंड हमें सुनाई देगी इसमें। तो ये शॉर्ट PR इंटरवल की वजह से आपको लाउड साउंड दिखाई देती है। लॉन्ग PR इंटरवल में S1 विल बी सॉफ्ट, ओके। अच्छा, उसके बाद टैकीकार्डिया वाली सिस्टम है। बिकॉज टैकीकार्डिया में क्या होगा, वेंट्रिकल डायस्टोलिक फिलिंग टाइम क्या हो जाएगा, कम हो जाता है। जब ऑब्वियसली जब वेंट्रिकल डायस्टोलिक फिलिंग टाइम कम हो जाएगा तो ब्लड कम आएगा। जब ब्लड कम आएगा तो वाल्व्स आपके दूर रहेंगे, ओके। तो लाउड साउंड होगी। अच्छा, वेलोसिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्टिलिटी, इसमें हाइपरडायनेमिक वाली कंडीशन, जो एक्सरसाइज, फीवर, पॉजिटिव एंट्रोपिक, एंजाइटी, थायरोटॉक्सिक, इन सब में क्या होगा, हार्ट हाइपरडायनेमिक होता है। तो उस केस में भी जब हाइपरडायनेमिक सारी चीज़ होंगी तो ऑब्वियसली जब वॉल भी तेज लगेगी आके। वाल्वुलर पैथोलॉजी में मिट्रल स्टेनोसिस का केस है। मिट्रल स्टेनोसिस में एक तो अर्ली स्टेज होती है, एक एडवांस स्टेज होती है।
अर्ली और एडवांस स्टेज में फ़र्क होता है थोड़ा सा। अर्ली स्टेज में क्या होता है, नेक्स्ट केस जो है इसमें मिट्रल स्टेनोसिस है। मिट्रल स्टेनोसिस में दो कंडीशंस है, एक तो एडवांस मिट्रल स्टेनोसिस है, एक अर्ली स्टेज ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस। सिंपल सी चीज़ है, जब अर्ली स्टेज ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस होगी, एट्रिया क्या है, ये स्टेनोसिस हो गई, एट्रिया हैज़ टू पुश ब्लड। जब एट्रिया को स्टेनोसिस के अगेंस्ट पुश करना पड़ रहा है ब्लड को, यानी कि एट्रिया ऑलरेडी हाई प्रेशर पे काम कर रहा है। जब एट्रिया हाई प्रेशर पे काम कर रहा होगा, हमने पहले ही बताया, जब यहाँ पे प्रेशर डिफरेंस बहुत ज़्यादा होगा तो वेंट्रिकल्स को उतने ही ज़्यादा फोर्स से कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा जस्ट टू कॉम्पेंसेट दिस फोर्स ऑफ एट्रिया। और एट्रिया का जो फोर्स है ज़्यादा क्यों बढ़ गया, बिकॉज ऑफ दिस जो आपका वॉल्स हैं वो क्या हो गई हैं आपकी, बिकॉज ऑफ पैथोलॉजी बोलते हैं मिट्रल स्टेनोसिस की वजह से। ठीक है, तो मोर प्रेशर फॉर मोर ड्यूरेशन अगेंस्ट मोर रेजिस्टेंस आपको काम करना पड़ेगा वेंट्रिकल सिस्टोल को। दैट्स वाई ज़्यादा प्रेशर हो तो ज़्यादा प्रेशर पे क्लोज करेगा, ज़्यादा क्लोज करेगा तो लाउडर साउंड आएगी। एडवांस केसिंग में क्या होता है भाई, एडवांस केसिंग में मोबाइल वो जो वॉल्स हैं इतनी ज़्यादा स्टिफ हो गई कि वो हिल ही नहीं रही है। जब हिल नहीं रही है तो कोई साउंड ही नहीं आएगी, यानी कि बहुत एडवांस केस हो मिट्रल स्टेनोसिस में जो आपकी मिट्रल जो साउंड होती है वो आती ही नहीं है। जब मिट्रल साउंड ही नहीं आएगी तो आपका क्या होगा, माइक पे हाथ मत रखिए। जो भी एडवांस स्टेज में क्या होगा, जो भी साउंड आएगी आपकी वो सिर्फ किस वजह से आएगी, ट्राइकस्पिड कंपोनेंट की वजह से आएगी, मिट्रल कंपोनेंट से आएगी नहीं, क्योंकि वो हिल ही नहीं रहा है। जब हिल नहीं रहा तो वॉल क्लोज नहीं होंगी। अच्छा, एक नया केस मिट्रल रीगर्जिटेशन है, एओर्टिक रीगर्जिटेशन का। देखो मिट्रल रीगर्जिटेशन में क्या हो रहा है, ब्लड आपका रीगर्जिटेट हो रहा है इधर की तरफ। जब ब्लड आपका इधर की तरफ रीगर्जिटेट हो रहा है तो उसकी वजह से क्या होगा, जो आपके वाल्स होते हैं, जब मिट्रल रीगर्जिटेशन होगा तो उसकी वजह से जो ब्लड है वो आपका वापस आएगा, किस में, वापस इसमें आएगा। तो जब ब्लड इसमें आएगा तो उसकी वजह से क्या होगा, वाल जो होती हैं डज नॉट अलाउ द वाल टू क्लोज। ठीक है, नो S1 इज हर्ड, दैट इज सॉफ्ट S1 देखने को मिलेगी आपकी। अच्छा, एओर्टिक रिगर्जिटेशन में क्या होता है, एओर्टिक रिगर्जिटेशन में वही है, ब्लड ज़्यादा आएगा। जब ब्लड ज़्यादा आएगा तो वाल्स पास होंगे, जब पास होंगे तो उसकी वजह से भी साउंड क्या आएगी, सॉफ्ट आएगी। अच्छा, थिन चेस्ट वॉल अगर किसी की है, बंदे की थिन मॉर्फोलॉजी है, तो उस केस में भी आपको साउंड हर्ड सुनाई देगी। अच्छा, सॉफ्ट कब देख लो, पेरिकार्डियल एफ्यूजन, एम्फाइसीमा में सारी चीज़ों में आपको सॉफ्ट सुनाई देगी। अच्छा, एक एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट का केस होता है जिसमें क्या होता है, बिकॉज यहाँ से ब्लड बहुत ज़्यादा आएगा। जब ब्लड बहुत ज़्यादा आएगा तो यहाँ पे फीलिंग बहुत ज़्यादा होगी, तो आपको फीलिंग मोर ब्लड या लाउडर S1 इज हर्ड इन दिस केस। ठीक है, होगा।